हेलो। हाँ मम्मी। अरे यार मैं घर पे ही हूँ। तुम्हें हर बार प्रूफ देना पड़ता है, यकीन ही नहीं होता तुम्हें मैं घर पे हूँ या नहीं हूँ। दादी के साथ हूँ, चूल्हे पे रोटी पका दिए। दादी लो बात कर लो। रुको जरा, अभी मजा आएगा। अरे हेलो। अरे हाँ वो तो कचान मेरा साथ है मेरा पोता। अरे ना लल्ला बहुत ही प्यारा लग रहा है, कितना अच्छा लग रहा है काला चश्मा भी। अरे बाबा क्या लड़के साथ पोते का